नाज़रीन, अभी हम आपको बताते चलें कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाके शदीद ज़लज़ले से लरज़ उठे। सवात में अंगोरा और गिरदोनवा में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। माहिरीन का कहना है कि ये 4.1 का ज़लज़ला था और दूसरा ज़लज़ला 4.7 का रिकॉर्ड किया गया। ज़लज़ले से इलाके मकीन में खौफ व रास पैदा हो गया। ज़लज़ले की गहराई पहली बार 130 किलोमीटर थी और ज़लज़ले का मरकज़ पाक तजिकिस्तान बॉर्डर था। ज़लज़ले से लोगों में खौफ व रास पैदा हो गया और लोग कलमा तैयबा का विर्द करने लगे। ताहम ज़लज़ले के नतीजे में किसी किस्म की जानी और माली नुकसान की खबर मौसूल नहीं हुई।